मैं घर आ रहा था तो यहाँ पे पता चलता है कि दो लोग नदी में कूद गए थे। गुड मॉर्निंग देवदन सुनो। तो सुबह सुबह उठ के हम जल्दी से नहा वहा के रेडी हो जाते हैं क्योंकि आज भी हम जाएंगे अपने स्कूल पे। तो चलिए चलते हैं अपना कलवा जूता पहनने के लिए। तो यहाँ पे जूता पहनने में तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो रहा है, तभी कैसे न कैसे पहन लेते हैं। जूता पहनने के बाद पता चलता है कि यहाँ पे छोटी मच्छी कोई देखे चला गया है, तो मच्छी देखने के बाद चल देते हैं अपनी धनु उठा के। अब तो मेरे दोस्त का तबीयत खराब है तो आज मुझे अकेले स्कूल पे जाना पड़ जाएगा, तो हम चलिए चलते हैं। तो हम नदी देखते देखते चल देते हैं अपने स्कूल। पुल में मोबाइल ले नहीं जा सकते हैं तो हम लोग यहीं बाहर ही मोबाइल रख देते हैं अपने बाइक में। छुट्टी में हम जब अपने घर आ रहे थे तो यहाँ पे पता चलता है कि इस नदी में दो बच्चे कूद गए थे, तो हम लोग भी आ जाते हैं देखने के लिए नीचे। छोटे बच्चे को देखो बिना डरे जाके वहीं पे खड़े हो गए। भूख लगा है तो हम लोग चलते हैं कुछ खाने के लिए। फिर हम आके भैया से जल्दी से कहते हैं डूबता हुआ मंचूरियन बना दीजिए। मंचूरियन में भैया इतना ज्यादा मिर्चा डाल देते हैं कि मिर्चा यहाँ पे नहीं वहाँ पे लगने लगता है, तो हम लोग खा के आ जाते हैं अपने घर।